الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون صدق الله مولانا العظيم. عزیز ساتھیوں, یہ جو عنوان ابھی آپ کو بتایا گیا پرسن اللہ یا تحفظ شریعت, اس کے حوالے سے تین بنیادی سوالات پیدا ہوتے ہیں. پہلا سوال تو یہ ہے کہ تحفظ شریعت کی ضرورت کیوں ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ یہ کیسے کی جائے. اور تیسرا سوال یہ ہے کہ اس کو فی زمانہ کون سے چیلنجز درپیش ہیں. جہاں تک پہلے سوال کا سوال ہے, یہ جو آیت میں نے آپ لوگوں کے سامنے پڑھی, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اب کیا یہ لوگ اللہ کی اطاعت کا طریقہ چھوڑ کر کوئی اور طریقہ چاہتے ہیں. یہ ایک سوال ہے دوست, مطلب یہ لوگ آخر چاہتے کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت کا طریقہ موجود ہے اللہ کی کتاب کی شکل میں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت موجود ہے جو اس کی عملی مثال ہے کہ اس طریقے پہ کیسے چلا جائے. اب ان دونوں کی موجودگی میں کیا یہ لوگ کوئی اور طریقہ چاہتے ہیں؟ یہ سوال کر کے اللہ تبارک تعالی نے اس کا جواب نہیں دیا, بلکہ ایک اور بات فرمایا کہ حالانکہ آسمان اور زمین کی ساری چیزیں چاروں ناچار اللہ ہی کی تابع و فرمان ہے. یعنی یہ لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ ان کے آس پاس جو زمین اور آسمان ہے اور اس میں پائی جانے والی تمام مخلوقات وہ کیا کر رہی ہے. یہ لوگ اس پہ غور نہیں کرتے, ان کی سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ اس کائنات کی ہر چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کر رہی ہے. جب ہر چیز اللہ تبارک تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کر رہی ہے تو آخر یہ کوئی اور طریقہ کیوں چاہتے ہیں؟ یہ سوال ہے دوست. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ کائنات جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما بردار ہے, جس میں ہزاروں ستارے سیارے لاکھوں سال سے اپنے محور میں گردش کر رہے ہیں, وہ اپنے محور سے انحراف نہیں کرتے, وہ اپنی رفتار کو بڑھاتے گھٹاتے نہیں, بلکہ جو اللہ تعالیٰ نے راستہ طے کر دیا اور جو اللہ تعالیٰ نے رفتار طے کر دی بس اس کے اوپر چلتے رہتے ہیں, اس کی اطاعت و فرما برداری میں لگے رہتے ہیں. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ پوری کائنات میں امن و امان ہے. اس دنیا میں چند گاڑیاں چلتی ہیں اور ایک دوسرے سے ٹکرا جاتی ہیں, اور اس کائنات میں ہزاروں لاکھوں ستارے سیارے مہوے گردش ہیں لیکن کوئی کسی سے نہیں ٹکراتا, کوئی ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا. تو جب پوری کائنات اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری میں سکون و اطمینان کے ساتھ چل رہی ہے تو آخر تم لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے طریقے سے ہٹ کر کیوں اپنا سکون اور اطمینان برباد کرنا چاہتے ہو؟ یہ سوال ہے. تو شریعت اس لیے ضروری ہے, یہ اللہ کی مرضی ہے, اس کے ذریعے سے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہیں,
इसके जरिए से हम अपनी जिंदगी को पुरसुकून बनाते हैं। और इसके बाद जो बात फरमाई गई वो इले ही उड़ जाऊं कि उसी की तरफ सबको पलटना है। इस दुनिया में तुमको आजादी है, तुम चाहो तो अल्लाह तबारक ताला के फरमा बरदार बनो, चाहो तो ना फरमान बन जाओ। अल्लाह तबारक ताला ने इंसानों को इस बात की आजादी दी है इस मुख्तसर सी मुद्दत में। वो अल्लाह तबारक ताला की ना फरमानी भी कर सकता है, अल्लाह तबारक ताला से बगावत भी कर सकता है, लेकिन अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं कि आखिर जाओगे किधर, तुम सबको पलट के तो मेरी तरफ आना है, और जब मेरे पास आओगे तो फिर अपनी नाफरमानी का क्या जवाब पेश करो, कैसे जस्टिफाई करोगे अपनी इस नाफरमानी को, और कैसे बचाओगे अपने आप को अल्लाह तबारक ताला के अजाब से। तो दोस्तों, शरीयत की पाबंदी इसलिए जरूरी है, पर्सनल लॉ इसलिए जरूरी है कि हम इस दुनिया में पुरसुकून जिंदगी गुजारना चाहते हैं और हम अल्लाह तबारक ताला की खुशनुदी हासिल करना चाहते हैं। इसके बगैर ये दोनों बातें मुमकिन नहीं है, इसलिए हम इस पर इसरार करते हैं। दोस्तों, मैं एक आपको मिसाल देता हूं। फर्ज कीजिए कि मैं और अजीज साहब हम लोग दोनों जो है वो पूना यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं, दोनों ने वहां एनरोल किया हुआ है अपने आप को, दोनों जो है वो एमएससी के इम्तिहान को पास करना चाहते हैं। अजीज साहब जो है वो पूना यूनिवर्सिटी का सिलेबस लेके आते हैं, सिलेबस की किताबें लेके आते हैं और दिन रात उनको पढ़ने में लग जाते हैं। मैं ये कहता हूं कि साहब कैम्ब्रिज का सिलेबस बहुत अच्छा है, वहां की किताबें बड़ी जबरदस्त, तो मैं जो है वो पूना का सिलेबस नहीं पढ़ूंगा, मैं कैम्ब्रिज का सिलेबस पढ़ूंगा। अब इस पे इख्तलाफ हो सकता है कि कैम्ब्रिज का सिलेबस अच्छा है या पूना का सिलेबस अच्छा है। मैं अजीज साहब को कन्विंस करने की कोशिश कर सकता हूं, ये मुझको कन्विंस करने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन अल्टीमेट हम दोनों को जो इम्तिहान का पर्चा लिखना है वो तो पूना यूनिवर्सिटी का लिखना है। उसमें मेरी कैम्ब्रिज की अच्छी अच्छी किताबें मेरे किसी काम नहीं आएगी अगर अच्छी है तो, बल्कि वहां जो इम्तिहानी पर्चा आएगा वो तो पूना यूनिवर्सिटी के सिलेबस के हिसाब से आएगा, और जिसने उस सिलेबस के हिसाब से पढ़ा होगा वो कामयाब हो जाएगा, और जिसने उसके अलावा जितना कुछ भी पढ़ा होगा वो सब अकारा चला जाएगा। तो दोस्तों, हमारे लिए जो पर्चा है, हमारे लिए जो सिलेबस है, वो ये शरीयत है जो अल्लाह तबारक ताला की तरफ से आई। हम अगर इस गलतफहमी का शिकार हो जाएं कि नऊज बिल्ला इससे अच्छा कोई तरीका है, इससे अच्छा कोई कानून है, इससे अच्छा जिंदगी गुजारने का कोई तरीका है, और हम उस पर चल करके कामयाब हो जाएंगे, तो दोस्तों जब इम्तिहान का पर्चा हाथ में आएगा ना तो हमारे होश उड़ जाएंगे, तब हमको पता चलेगा कि हम कहां खड़े हैं। इसलिए दोस्तों, तहफ्फुज़, शरीयत का तहफ्फुज़ जरूरी है। अब यह है कि तहफ्फुज़ शरीयत कैसे की जाए, पर्सनल अल्लाह को कैसे बताया जाए। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, इताअत करो अल्लाह की, इताअत करो रसूल की, और इताअत करो साहबे अमर। देखिए ये कलीद है, तफसील बहुत लंबी है। शरीयत जो है वो हमारी जिंदगी के तमाम शोबों का इहाता करती है, इसलिए हर शोबे में हम इस पर कैसे चलेंगे इसकी तफसील अगर कोई सुबह बयान करना शुरू करे तो शाम तक खत्म ना हो जाए, और दरमियान में चिट्ठी आ जाए कि भाई तुम्हारा टाइम खत्म हो गया। इसलिए मैं उस तफसील में नहीं जाऊंगा, लेकिन जो चीज मुश्तरक है कॉमन है वो ये है कि अल्लाह की इताअत की जाए, रसूल की इताअत की जाए, और साहब अमर की इताअत की जाए। जिस इज्तमाइयत में आप हैं तो उसमें जो आपका जिम्मेदार है उसकी इताअत की।
اس کے بعد فرمایا کہ اگر تمہارے درمیان کسی معاملے میں نزاع ہو جائے، دیکھیے نزاع اللہ تبارک و تعالیٰ سے کسی کو نہیں ہو سکتا، نہ رسول سے ہو سکتا ہے، لیکن اگر آپس میں نزاع ہو جائے، اختلاف ہو جائے، تو کیا کرو؟ تو یہ کرو کہ اس کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف پھیر دو۔ دیکھیے شریعت اور پرسنل لا کی حفاظت، ہم لوگ جو بولتے ہیں نا کہ ہمارے فیصلے ہماری شریعت کے مطابق کرو، ہمارے فیصلے کسی اور قانون کے مطابق مت کرو، یہ اصل میں ہمارے نزاع، ہمارے اختلافات کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف پھیرنا ہے۔ ہم قرآن مجید کی اس آیت پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس آیت پر عمل کرنے کی دعوت دیتے ہیں کہ یہ ہمارا نزاع ہے، یہ ہمارا آپسی اختلاف ہے، اس کو جو ہے وہ جناب آپ اللہ اور اس کے رسول کی طرف پھیر دیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہی ایک صحیح طریقہ کار ہے، صحیح طریقہ یہ کہ آپ اپنے معاملات کو اپنی شریعت کے مطابق سلجھائیں، یہ صحیح طریقہ ہے۔ اور اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ انجام کے اعتبار سے بھی یہ بہتر ہے، مطلب ایک تو یہ کہ یہ صحیح راستہ ہے، صحیح طریقہ ہے، لیکن اس طریقے سے جس انجام پہ تم پہنچو گے، دیکھیں دنیا میں جب کوئی نزاع ہوتا ہے تو ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں کہ وہ نزاع دور ہو جائے، جب کوئی اختلاف ہوتا ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ اختلاف دور ہو جائے، جب لوگوں کے تعلقات خراب ہوتے ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کے تعلقات اچھے ہو جائیں۔ تو اگر تم واقعی یہ چاہتے ہو تو یہ طریقہ بہتر ہے، یہ انجام صحیح انجام کو پہنچائے گا، اور اس طریقے کی بہتری اس دنیا سے لے کے آخرت تک ہے۔ اگر اس دنیا میں آپ نے کسی سے تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے شریعت پر عمل کیا اور وہ تعلقات بہتر نہیں ہو سکے، اس لیے کہ آپ کا اختیار اپنے اوپر ہے، سامنے والے پہ نہیں ہے، تب بھی آخرت کے اعتبار سے یہ بہتر ہے انجام، آپ اللہ تبارک تعالیٰ کے سامنے بول سکتے ہیں کہ اے اللہ رب العزت، میں نے اخلاص کے ساتھ تیرے طریقے پہ عمل کرنے کی کوشش کی، اب اگر کسی اور نے نہیں کیا تو تو اسے حساب کر۔ تو دوستو تحفظ شریعت کا ایسے ہوتا ہے۔ اب آئیے چیلنج کی بات، اللہ تبارک تعالیٰ نے جہاں پر شریعت پہ چلنے کا طریقہ بتایا اس کی اگلی آیت میں اس کو درپیش چیلنج بھی بتا دیا۔ آپ کو لگتا ہوگا کہ یہ عنوان ایسا کیوں رکھا گیا کہ ایک طرف شریعت کے تحفظ کی بات رکھ دی گئی، اس کے فوراً بعد چیلنج رکھ دیا گیا۔ قرآن مجید میں آپ دیکھیں تو یہ دونوں آیتیں ایک دوسرے سے متصل ہیں۔ اس کے بعد فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو، ایسا لگتا ہے جیسے ہمارا ذکر ہو رہا ہے، تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جو دعویٰ تو کرتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، ہم سے زیادہ ایمان کا دعویٰ کون کرتا ہے، اس کتاب پر جو تمہاری طرف نازل کی گئی۔ دیکھیے دعویٰ کیسا ہے، اس کی تفصیل بھی بتا دی گئی کہ ہم جو ہے وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اس کتاب پر ایمان لائے، ان کتابوں پر جو تم سے پہلے نازل کی گئی، یہ دعویٰ ہے لیکن رویہ کیا ہے؟ فرمایا مگر چاہتے یہ ہیں کہ اپنے معاملات کا فیصلہ کرانے کے لیے طاغوت کی طرف رجوع کریں، یہ ہے چیلنج۔ دعویٰ کچھ، دلیل کچھ، دعویٰ کچھ، عمل کچھ۔ دعویٰ یہ کہ ہم اس کتاب پہ ایمان لائیں لیکن فیصلہ کرانے کے لیے طاغوت کی طرف جائیں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے حالانکہ انہیں طاغوت سے کفر کرنے کا حکم دیا گیا تھا، ان سے کہا گیا تھا کہ تم اس سے انکار کرو، اب یہ انکار کرنے کے بجائے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑے اس سے فیصلہ کرانا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ شیطان انہیں بھٹکا کر رہا ہے، راستے سے بہت دور لے جانا چاہتا ہے۔ ایسے لوگوں نے شیطان کی انگلی پکڑ لی ہے، اور جو آدمی شیطان کی انگلی پکڑ لے وہ اس کو تھوڑی دور لے جا کے نہیں چھوڑے گا گیٹ تک، بلکہ وہ تو آگے بہت سارے خرافات پھیلے ہوئے ہیں معاشرے میں، اس میں کہیں نہ کہیں لے جا کر کے ٹکا دے گا۔ تو فرمایا یہ دوستو ایک چیلنج ہے۔ دوستو
हम लोग मुस्लिम पर्सनल लॉ की बात बहुत करते हैं, पर्सनल लॉ में किसी किस्म की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे। बड़े बड़े नारे, बड़े बड़े जलसे, लेकिन अगर कोई आके पूछ ले कि भैया ये पर्सनल लॉ क्या है, तो बड़ा संकट खड़ा हो जाता है। काजी मुजाहिदुल इस्लाम साहब ने पर्सनल लॉ की एक बहुत आसान सी तारीफ बयान की कि अगर कोई आपके दफ्तर का आदमी, कोई बाजार में आपका पड़ोसी, कोई आपके घर के पास में रहने वाला आपसे पूछे कि पर्सनल लॉ क्या है, तो आप ये डेफिनेशन उसको बता सकते हैं। उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने अपनी किताब कुरान मजीद और अपने रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से जो कानून अता फरमाया, उसके मुख्तलिफ शोबे, इनमें से एक शोबा जो है वो खानदानी निजाम में जिंदगी का भी है, जिसमें लोगों के समाजी ताल्लुकात एक दूसरे से अस्तवार होते हैं, जिसमें लोगों को यह बताया जाता है कि खानदान में रहते हुए उनके हुकूक क्या हैं और उनकी जिम्मेदारियां क्या, ये चीजें मुतय्यन की जाती हैं। और कानून के इस हिस्से को उर्दू में आईनी कवानीन कहते हैं और अंग्रेजी में पर्सनल लॉ, मतलब कानून एक बहुत बड़ा जो है वो शोबा है। उसके अंदर जो खानदानी हुकूक और जिम्मेदारियां हैं वो जहां पर डिफाइन होती हैं, वो असल में मुस्लिम पर्सनल लॉ है। अब आप ये देखेंगे जो कानून है हिंदुस्तान का, इसमें दो तरह के कवानीन है, एक तो सिविल लॉ है और एक क्रिमिनल, यानी अगर कोई चोरी कर ले तो उसने एक जुर्म किया, राइट। अब वो जुर्म करने वाला मुसलमान है, हिंदू है, ईसाई है, सिख है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, चोरी किया तो उसको सेम सजा मिल जाएगी, ये क्रिमिनल लॉ है। दूसरा सिविल लॉ है। सिविल लॉ ये है कि भाई आपने एक दुकान खरीदी, आप उसका एक एग्रीमेंट बनाना चाहते हैं, सही, कॉन्ट्रैक्ट बनाना चाहते हैं। अब अगर आप मुसलमान है, बेचने वाला हिंदू है, या आप बेच रहे हैं और कोई खरीदने वाला हिंदू है, या दोनों हिंदू हैं या दोनों मुसलमान है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों एक तरह का एग्रीमेंट बनाएंगे। आप वकील के पास जाइए, उसके कंप्यूटर में एग्रीमेंट लिखा हुआ है, नाम बदली करेगा, एड्रेस बदली करेगा, डेट बदली करेगा, प्रिंट आउट निकाल के आपको पकड़ा देगा, अपनी फीस ले लेगा, जाइए नोटरी कराइए और खुश हो जाइए, रजिस्ट्री होगी सर। ये सिविल लॉ है, इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है, सभी लोगों के लिए सेम है। लेकिन इसके अलावा एक फैमिली लॉ है, जिसमें मुआशरा, तमद्दुन, ये तमाम चीजें आती हैं, निकाह, तलाक, खुला, इद्दत, नफका, विरासत, रजात वगैरह वगैरह। इन मामलात में हिंदुस्तान का दस्तूर ये कहता है कि अगर दोनों फरीक मुसलमान हैं तो आपको फैसला इस्लामी शरीयत के मुताबिक करना पड़े, यह दस्तूरी बात है। अभी एक जज साहब ने कह दिया कि साहब दस्तूर से ऊपर कोई पर्सनल लॉ नहीं है, बेवकूफी की बात, दस्तूर के अंदर पर्सनल लॉ है, ऊपर नीचे का कोई सवाल ही नहीं। अगर कोई जज मुसलमानों का मामला, आपस का मामला शरीयत के खिलाफ फैसला देता है तो वो दस्तूर की खिलाफ वर्जी करता है, जिस दस्तूर पे हाथ रख के उसने जो है वो हलफ लिया है और जिस दस्तूर की पाबंदी की तनख्वाह लेता है उसकी खिलाफ वर्जी करता है। तो इसलिए ये सवाल करना कि दस्तूर ऊपर है या पर्सनल लॉ ऊपर है, ये जो है वो अहमकाना सवाल है। ये बात हमको समझना चाहिए और हमको ये बात जो है वो लोगों को समझाना चाहिए। दोस्तों मैं इसका थोड़ा सा पस मंजर आपको बता दूं। आप जानते हैं मुसलमानों ने बहुत लंबा अरसा हिंदुस्तान में हुकूमत की, तकरीबन 1000 साल, थोड़ा बहुत आगे पीछे हिसाब किताब का फर्क होता है। उस जमाने में जो कानून नाफिज था
मैं ये नहीं कहता कि तमाम मुसलमान बादशाह जो है वो शरीयत पे अमल दरामद करते थे, लेकिन बहरहाल आम लोगों के लिए जो कानून नाफिज था वो इस्लामी कानून था। 1857 में आप जानते हैं कि आजादी की जो आखिरी जंग थी वो हिंदुस्तानी हार गए, उन हिंदुस्तानियों में मुसलमान भी शामिल थे। अंग्रेजों ने अपना इख्तदार कायम कर दिया हिंदुस्तान में। अब उनका यह काम था कि अपने इख्तदार को मजबूत करने के लिए यहां जो कानून नाफिज है उसको तब्दील करें। तो 1866 में उन्होंने सबसे पहले फौजदारी का कानून तब्दील कर दिया। उन्होंने कहा कि अब मामला जैसे पहले चलते थे वैसे नहीं चलेंगे, बल्कि जैसे इंग्लिस्तान में चलते हैं वैसे चलेंगे। इसके बाद जो विटनेस का कानून है, शहादत का कानून, मुआहदात का कानून है, कॉन्ट्रैक्ट का, उसको भी बदल दिया। इसके बाद तीसरा मरहला आया आईनी कवानीन का, तो उसमें वो लोग थोड़े से ठिठक है, इसलिए कि ये मामला जो है आप सीधा किसी की फैमिली के अंदर जा रहे हैं, किसी की पर्सनल लाइफ में आप जो है वो इंटरफियर करने जा रहे हैं। अंग्रेजों का दिमाग था जो इल्ला माशाल्लाह अभी हमारे हुक्मरानों को नहीं है, तो उन्होंने कहा कि भैया इसमें हाथ डालने से पहले जरा सोचना चाहिए ठहर के। तो उन्होंने एक रॉयल कमीशन बनाया और उससे पूछा कि भाई जरा इस पे गौर करके बताओ कि इस मामले में भी इंग्लैंड का कानून लाके यहां थोप दे या कुछ और करें। तो वो रॉयल कमीशन ने हिंदुस्तान के हालात मालूम किए, मुसलमानों से मुलाकातें की, तो उन्होंने कहा भैया देखो ये खतरनाक मामला है, मुसलमान इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे और फिर झगड़ा शुरू हो जाएगा, तो इसलिए इसको मत छेड़ो, बल्कि मुसलमानों के लिए उनका पर्सनल लॉ बना दो, मोहम्मदन लॉ, और हिंदुओं के लिए हिंदू कोड बिल बना दो हिंदू शास्त्र के मुताबिक। उनको कोई किताब नहीं मिली, मनुस्मृति मिल गई। अब वो तो ऐसा हो गया कि साहब बीमार से खराब दवाई। खैर तो ये जो है वो जनाब हमारे पर्सनल लॉ का पस मंजर है। अब एक और वाकया मैं आपको बताता हूँ, बड़ा दिलचस्प। आजकल जो है वो आमतौर से ये बात कही जाती है, जो लोग नहीं जानते शरीयत की अहमियत को वो ये कहते हैं कि साहब ये मौलवी मुल्ला लोग जो है वो अपनी खवातीन पे जुल्म करने के लिए शरीयत को बाकी रखना चाहते हैं, पर्सनल लॉ की बात इसलिए करते हैं ताकि जो है वो इनका रोब दबदबा बाकी रहे, और हम लोग जनाब इन खवातीन को आजादी देने के लिए, उनके मकाम को, उनको इम्पावर करने के लिए, नई नई टर्मिनोलॉजी आती है ना, हम जो है वो चाहते हैं कि ये शरीयत का बखेड़ा खत्म हो जाए। वो लोग अगर थोड़ा सा तारीख में जाके देखें, अंग्रेजों के जमाने में एक मुकदमा आ गया दोस्तों अंग्रेजों के सामने। एक लड़की गई अदालत में, मुसलमान लड़की, और उसने कहा कि भाई ये मेरा भाई मुझको मीरास का हक नहीं देता, मेरे मजहब के मुताबिक जो मीरास का हक मुझको मिलना चाहिए वो ये नहीं दे रहा है। भाई से पूछा गया कि भाई तू क्यों नहीं देता अपनी बहन को उसका हक, तो उसने कहा कि भाई ऐसा है कि हम लोग जो है वो पहले इस्लाम कबूल करने से पहले फला फला जाति में थे, कोई राजपूत था, कोई कुछ था, कोई कुछ था, तो हमारी जो ट्रेडिशन है उसमें औरत को कुछ नहीं दिया जाता, हमारे खानदान में ऐसा ही चलता है, इसलिए हम नहीं देंगे। अंग्रेज जज ने सुना हाँ अच्छा ऐसा ही चलता है, तो उन्होंने कहा फिर ऐसे ही चलेगा। फैसला उस आदमी के हक में हुआ, उस लड़की के खिलाफ हुआ, और यह फैसला अंग्रेज जज ने किया, इसलिए कि वो लोग किसी ट्रेडिशन को, किसी रिवायत को छेड़ के कोई बखेड़ा मोल नहीं लेना चाहते, उनको इंसाफ में कोई दिलचस्पी नहीं थी। तो उलमा ने उसके खिलाफ आवाज उठाई, उन्होंने कहा कि नहीं यह फैसला गलत है, इस्लाम उस औरत को यह हक देता है, उसको यह हक देना पड़ेगा। और मुसलमानों ने मजबूर किया जज को कि वो अपना फैसला बदले। तो ये शरीयत जो है वो हुकूक मारने के लिए नहीं है, ये शरीयत जो है वो हुकूक बहाल करने के लिए, ये पर्सनल लॉ किसी का हक गसब करने के लिए नहीं है। फिर 1937 में जाकर के शरीयत एप्लीकेशन एक्ट बनाया, इसलिए कि जज जो कंफ्यूज हो जाते थे
तो उन्होंने कहा भाई एक कानून बना के दे दोगे मुसलमानों का, क्या हिसाब किताब बनता है, तो हम लोग उसके हिसाब से काम करते रहे। मुदाखिलत का एक लंबा सिलसिला है जो आजादी के बाद शुरू हुआ। 1972 में वो लेपाल एक मुतपन्ना का बिल बना, मुसलमानों ने कहा कि हमारे यहाँ ये नहीं है, उसको नहीं मिलेगा, तो साहब उसको बदला गया, फिर दोबारा आया, फिर दोबारा मुसलमानों को उससे एग्जम्प्ट किया गया। मसाजिद और कब्रस्तान की जो जमीन थी उसको लेने का सिलसिला हुआ, उसके बाद मुसलमानों ने एहतजाज किया, वो भी हमारे पर्सनल लॉ में वो दाखिलत थी। औकाफ पे टैक्स लगा 1980 में, वो भी मुदाखिलत थी, उसके खिलाफ एहतजाज किया। सुप्रीम कोर्ट में जो है वो नान नफका का मामला आया, उसके खिलाफ बड़ी तहरीक चली, उसके बारे में भी कानून पास हुआ। बाबरी मस्जिद के मामले में भी जो है वो मुदाखिलत है, तो वो केस अभी भी अदालत में है। और फिर अभी नया ताज़ा 3 तलाक का मामला चल रहा है, जिसमें कुछ खवातीन जो है वो अदालत में गई हुई हैं, और हुकूमत ने अदालत ने हुकूमत से और पर्सनल लॉ बोर्ड से अपने हलफनामा दाखिल करने की बात की, और दोनों का हलफनामा दाखिल हो चुका है। दोस्तों चैलेंजेस के ताल्लुक से मैं एक बात बताऊं, जो जिंदा कौमें होती हैं वो चैलेंजेस को अपॉर्चुनिटीज में बदल देती हैं, और जो मुर्दा कौमें होती हैं वो अपॉर्चुनिटीज को चैलेंज बना देती हैं। जब कोई इम्कान सामने आता है घबरा जाती, और जो जिंदा कौम होती है वो जो है जब कोई चैलेंज सामने आता है तो उससे मौके निकाल लेती। आपने सुना होगा, तू समझता है हवादिस हैं सताने के लिए, ये हुआ करते हैं जाहिर आजमाने के लिए, तुम दिए बादे मुखालिफ से न घबरा वकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो शरीयत में मुदाखिलत होती है इसको जो है हमको इसी तरह से लेना चाहिए, इसके अंदर जो मौके पैदा होते हैं उससे हमको फायदा उठाने की कोशिश करनी चाहिए। एक बात उससे पहले कि मैं मौके की बात करूं, कि देखिए हुकूमत से मामला निपटना बहुत आसान है, अगर आप एहतजाज करें तो हुकूमत घबरा जाती है, लेकिन अगर हमने इंसाफ नहीं किया तो जो मीडिया है, रवायती मीडिया है और जो सोशल मीडिया है, उस पर जो है हमारे दुश्मनों को इस्लाम का और शरीयत का मजाक उड़ाने का मौका मिल जाता है। तो इसलिए अगर हम चाहते हैं कि लोगों को ये मौका ना मिले तो हमको जो है वो लोगों के साथ अच्छा मामला करना पड़ेगा। अगर तलाक होती है नापसंदीदा चीज़ें, लेकिन अगर देनी पड़ती है तो उसको अच्छे तरीके से रुख्सत किया जाए, जिनके पास वो जाती है उनकी जिम्मेदारी है वो अदा करें, किसी को बेयारो मददगार ना छोड़ा जाए। तलाक देना है तो उस तरीके से दिया जाए जैसा कि अल्लाह तबारक तआला ने बताया, तो किसी को जो है इसकी मुखालिफत करने का मौका नहीं मिलेगा। इस तहरीक के दौरान हमने देखा कि जब यह तहरीक चली तो मुसलमानों के अंदर गैर मामूली इत्तेहाद पैदा हुआ। वो तबकात जो एक दूसरे के करीब आने के लिए तैयार नहीं थे, वो एक दूसरे से मिल करके उन्होंने बड़े बड़े शानदार जलसे किए। उम्मत के अंदर एक एतमाद बहाल हुआ, नई सरकार आने के बाद मुसलमान थोड़े घबरा से गए थे, क्योंकि हम जैसे लिखने वाले आए दिन लिखते रहते हैं कि इन्हें एक लेबोरेटरी में तजर्बा, स्पेन का तजर्बा आगे गुजरात में कर दिया गया और अब सारे हिंदुस्तान में, इससे मुसलमानों की हौसला शिकनी होती है। लेकिन जब इसके लिए मुसलमान निकले तो उनके अंदर एतमाद बहाल हुआ। एक और बड़ी बात दोस्तों कि मुसलमान, ये बात हमको तस्लीम करना चाहिए कि हम लोग अपनी शरीयत के ताल्लुक से गफलत का शिकार हुए थे। कॉम्प्लेसेंसी जिसको बोलते हैं ना, कॉम्प्लेसेंट हो गए थे। अब जो है बेदारी आई है कि अगर हमने शरीयत पे अमल नहीं किया तो ये शरीयत खत्म हो जाएगी। तो मुसलमानों के अंदर शरीयत पर अमल करने का जो जज्बा अभी दिखाई देता है, जिस तरह से हम एक दूसरे को समझा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं कि शरीयत का तकाजा क्या है, हम किस तरह से इन्हेराफ कर रहे हैं, हम किस तरह से दोबारा आ सकते हैं, ये इसी सिलसिले का एक हिस्सा है जो पूरे महाराष्ट्र में चल रहा है। आप ये देखें कि काउंसलिंग सेंटर्स बन रहे हैं। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इतने साल से था लेकिन खवातीन के लिए कोई ऐसा मरकज के जहां पर वो लोग टोल फ्री कॉन्टेक्ट कर सकें, जहां पर उनके मामलात को जो है वो सुलझाया जा सके, शरई पंचायतें कायम हो रही है, ये तमाम इम्कानात हैं। और इसी के साथ साथ दोस्तों एक इस्लाम के ताल्लुक से दावत का भी मौका मिलता है। आप दफ्तर में अचानक इस्लाम की दावत देना शुरू करते हैं बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर कोई आपका कलीग आके पूछ ले कि यार ये 3 तलाक का क्या मसला है, तो आप 3 तलाक के बारे में अपना मौकफ समझाने के साथ साथ
उसको पूरे इस्लाम के आईनी निजाम और इस्लाम की माशरत की दावत दे सकते हैं। इससे इस्लाम की दावत का बहुत बड़ा मौका दोस्तों हासिल होता है, बशर्ते कि हम खुद जाने कि इस्लाम क्या है, हम खुद जाने कि शरीयत क्या है, और हमारे अंदर ये एतमाद हो कि हम जो है वो इस काम को करने के लिए आगे बढ़े। तो दोस्तों आखिरी बात यही है कि अक्सर व बेशतर जब इस मौजू पे गुफ्तगू होती है तो बहुत ज्यादा मायूसी की बातें होने लगती। हम ये भूल जाते हैं कि अल्लाह तबारक ताला अपनी किताब में इरशाद फरमाता है कि ये लोग अपने मुंह की फूंकों से अल्लाह के नूर को बुझाना चाहते हैं, और अल्लाह का फैसला ये है कि वो अपने नूर को पूरा फैला कर रहेगा, खा काफिरों को ये कितना ही नागवार। इस शेर का बहुत ही अच्छा तर्जुमानी एक इस आयत की तर्जुमानी एक शेर में है कि नूरे खुदा है कुफर की हरकत पे खंदाजन। खंदाजन का मतलब अगर आपको नहीं मालूम हो तो बता दूं, मुस्कुराना। ये क्या कर रहे हैं लोग, फूंकों से ये चराग बुझाया न जाएगा। तो दोस्तों अगर हम इस शरीयत पर अमल करने के बारे में संजीदा हैं, मुखलिस हैं, तो ये किसी के बस में नहीं है कि वो जो है वो इससे हमको महरूम कर दे। लेकिन अगर खुद हम अपने आप को महरूम कर दें तो हमारी मदद कोई नहीं कर सकता। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला हमको अपनी शरीयत पर अमल करने की और इसको दरपेश चैलेंजेस का मुकाबला करने की तौफीक अता फरमाए। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउ अलीम वतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम वआखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah